तेरी तारीफ में कुछ बोलना चाहती हूँ, बोलूं? माँ कसम आज तू बना न होता, माँ कसम अब आज तू बना न होता, तो हम झाड़ू में डंडे लगा के रस्सी से बांध के दीवालों पे स्टूल पे खड़े होके दीवालों की सफाई करते होते। फिर एक दिन तू हमारे ज़िंदगी में आ गया और हमारे काम को आसान बना दिया। काश कोई ऐसा मशीन भी बन जाता जो सारे दीवालों की सफाई कर देती दीवालों में और बोलने वाले लोगों की भी।